أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كل شيء من سالك لي سوچی ہے، کچھ چیزیں ایسی بتانی ہیں سالک کے لیے جس سے جو ہے اللہ رب العالمین انہیں نفع عطا فرمائیں گے. جو چیز سینہ و سینہ چلتا ہے اور جو استاد و استاد چلتا ہے اس سے آپ کو قلبی سکون ملے گا اور تمام معاملات زندگی کرنے میں آسانی ہوگی. سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ہم نے اپنے دل کی فکر کرنی ہے. یہ دل جو ہے بادشاہ ہے. انسان کو جو ہے ہر طرح سے مجبور کر دیتا ہے اور ہر طرح سے جو ہے گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے. انسان کی زندگی میں دل کا بڑا اہمیت ہے. ایسے کہ دل میں سکون کے لیے لوگ پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. دل کے اندر ہی باتیں آتی ہیں، دل کے اندر ہی وسوسات آتے ہیں اور دل سے ہی سب معاملات شروع ہوتے ہیں. تو اسی لیے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے دل کے اندر کوئی وساوس کو نہیں آنے دینا. ٹھیک ہے، جیسے ہی کسی کی کوئی بات آپ کو نظر آئے کہ بھائی یہ تو شخص کمتر ہے، بھائی یہ شخص تو ایسا ہے، یہ شخص تو ویسا ہے، فوراً جو ہے آپ نے اپنے دل کی اصلاح کرنی ہے. آپ نے کہنا یار وہ مجھ سے تو زیادہ بہتر ہے، اس کا فلانے کی تو مجھ سے زیادہ بہتر ہے، میرے اپنے اعمال کیا ہے. یعنی کہ انسان جو ہے اپنے گریبان میں نہیں جھانکتا، دوسروں کے گریبان جھانکتا رہتا ہے اور دوسروں کی برائیاں ٹٹولتا رہتا ہے. اسی لیے جو ہے انسان اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتا ہے اور دوسروں کو غلط سمجھتا ہے. ایک بات تو سالک کو چاہیے کہ اپنے دل میں کوئی بات نہ لائیں، کوئی دل میں وسوسہ آئے فوراً جو ہے اس کی اصلاح کریں، استغفار کریں. ٹھیک ہے، اور اپنے آپ کو اس شخص سے چھوٹا سمجھیں کہ یار وہ تو مجھ سے بڑا ہے، میں چھوٹا ہوں. اگرچہ گناہ میں ہے ابھی، کہ کیا پتا اللہ تعالیٰ سے کب ہدایت دے دے مجھ سے آگے بڑھ جائے. اس طرح سے دل میں آپ نے اس کو جھڑک دینا ہے. دوسرا یہ کہ اس میں آپ کو خیالات آئیں گے. جب آپ سالک ہیں کسی کے تو اپنے پیر کے بارے میں غلط خیالات آئیں گے. پیر کی چھوٹی سی کوئی غلطی آپ کو بہت بڑا بنا کے دکھایا جائے گا. پیر کی کوئی غلطیاں وسوسات آپ کے دل میں آئیں گے، ڈالا جائے گا. شیطان نہیں چاہے گا کہ بھائی یہاں سے اسے اصلاح ہونی ہے، یہاں سے اس کے دل کو ضرب رکھنا ہے، یہاں سے اس کے قلب کی تو اصلاح ہونی ہے، گناہوں سے بچ جائے گا، یہ بچ گیا تو اور بھی بچ جائیں گے. تو آپ کو سکون سے اسے رہنے نہیں دینا ہے. تو وہ وسوسہ ڈالے گا اور آپ کو پیر سے دور کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس سے بچنا ہے آپ نے. وسوسات کو آپ نے فوراً اپنے پیر کو بتانا ہے حضرت یہ چیزیں میرے دل میں آ رہی ہے، تو اس کی اصلاح جو آپ کے شیخ کریں گے. ٹھیک ہے، اور جو ہے شیطان وہیں سے روکتا ہے جہاں سے اس کو خطرہ ہوتا ہے. جہاں سے خطرہ نہیں ہے، کتنے ایسے گناہوں کے چلا ہے جہاں جانے کے بعد سکون اور امن ملتا ہے. کئی کئی سال لوگ بیٹھے رہتے ہیں لیکن اس جگہ سے ہٹتے نہیں ہیں. تو اس میں ایک یہ بھی وجہ ہے کہ شیطان کو ان کو ڈر نہیں ہے، شیطان کو اس سے، تو اس لیے شیطان وہاں سے ہٹاتا نہیں ہے، وہ صحیح جگہ سے شیطان روکتا ہے.
दो बातें। तीसरी ये बात है कि हज सालिक को अपने मामूलात पाबंदी से करना चाहिए, अपने मामूलात को पाबंदी से करना चाहिए। अपने मामूलात में जब वो गैप करेगा तो शैतान उसको हमला करेगा और शैतान उसको हटाएगा इस जगह से। एक दिन छूटेगा जिक्र, दो दिन छूटेगा, तीन दिन छूटेगा, इस तरीके से जिक्र छूटता जाएगा। तो सालिक को चाहिए कि जो है अपने मामूलात को करता रहे, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होके मामूलात ना छोड़े, ठीक है, मामूलात ना छोड़े। और अगर किसी दिन कोई मसरूफियत हो, थकावट हो, खुली कल इंसान ज़ईफ़ा, इंसान कमज़ोर है, तो वो हज़ार दफ़ा पढ़ रहा है जिस चीज़ को, हज़ार दफ़ा पढ़ रहा है या दो हज़ार दफ़ा पढ़ रहा है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा कम कर लें। हज़ार दफ़ा जो पढ़ रहा है 500 दफ़ा पढ़ लें, 300 दफ़ा पढ़ लें, कम अज़ कम 100 दफ़ा तो ज़रूर पढ़े, गैप ना करें, ठीक है। तो गैप करने से क्या, अगले दिन जो है शैतान उसको उस चीज़ों से रोक देगा। दूसरा ये कि सालिक को चाहिए कि फजर की नमाज जरूर पढ़े, फजर की नमाज कुछ भी करके जरूर पढ़े, फजर की नमाज को मुआखर ना करे। इसीलिए कि जब फजर की नमाज मुआखर होती है, इंसान की छूट जाता है, तो शैतान जो है कानों पे आके पेशाब करता है और जो है उसकी पूरा दिन नहुसियत में गुजरता है और उससे बकाया नमाज में छूटने का बहुत ज्यादा अंदेशा है। तो फजर की नमाज जरूर पढ़े, कुछ भी हो, अगर जाग रहे हो, आधा घंटा बाकी हो कि आपने कहीं रात आपने गुजार दी, कहीं शादी में लेट हो गए, तो आपको पता है मैं उठ नहीं सकूंगा, तो तहज्जुद की नमाज पढ़ने, तहज्जुद की नमाज पढ़ने के साथ साथ फजर की नमाज अदा करके सो जाए, अल्लाह ताला थोड़े से में बरकत अदा फरमा देंगे और अल्लाह उसकी नींद को फजर की नमाज की बरकत से पूरा कर देंगे इंशाल्लाह। एक बार दूसरा, हर सालिक को चाहिए कि मिसवाक करे, मिसवाक बहुत जरूरी है, मिसवाक करे और जो है मिसवाक से आपका जिक्र आसान होगा, पढ़ते वक्त कलमा नसीब होगा और दीगर फवायद तो अपनी जगह पर है, लेकिन आपके जिक्र और फिक्र के लिए मिसवाक बहुत अहम है। अच्छा, और क्या है, और यह है कि मिसवाक करे। दूसरा, अजवा खजूर की जो गुठली है, तीसरी पाउडर, उसको इस्तेमाल करें, उसको इस्तेमाल करें, उससे उसके कल्ब में एक तक़वियत मिलेगी, कुव्वत मिलेगी, जो हम ज़र्ब लगाते हैं इसमें आपको बड़ा नफा होगा। और जो है अपनी कपड़े लिबास साफ सुथरा रखें, एक तो अपने लिबास को सुन्नत के मुताबिक रखें और साफ सुथरा रखें, कोशिश करें हर रोज टोपी पहन के रखें, और जो हमारे खानदानी टोपी है वो पहने, कोई और भी टोपी पहन सकता है, तो मकसद ये है कि हर रोज सबको ढांक के रखें। और जो है जब सर में टोपी होगा तो शैतान के वसवसा से बचा रहेगा। अगर घर के अंदर हो तो जरूरी नहीं घर के अंदर में टोपी पहने, आप नॉर्मल तरीके से रह सकते हैं, कहीं बाहर आने जाने में, गुफ्तगू करने में, ठीक है, टोपी पहने, खाना खाते वक्त टोपी पहने, अगर आप वॉशरूम में जा रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन खुब्ज़ि वल ख़बाइस पढ़ लिया और टोपी पहन के जाएं, खास तौर पर बाथरूम में टोपी पहन के जाएं। हमारे यहाँ उल्टा ही सिस्टम है कि बाथरूम के अलावा हम टोपी पहनते हैं, या बाथरूम में जाते हुए टोपी और दुपट्टा जो है उतार के चले जाते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, उससे शैतान का हमला होता है और जो है ना बड़े मसाइल होते हैं, तो टोपी पहन के बाथरूम में जाए। दूसरा, अपने लिबास साफ सुथरा रखें, ठीक है, और खुशबू कोशिश करें खुशबू लगा के रखें, नबी की सुन्नत है खुशबू लगा के रखें। तीसरा, कि आपस में मुरीदीन प्यार मोहब्बत उल्फत रखें, अपने आप को छोटा समझें, सामने वालों को बड़ा समझे, इसका अलग ही मजा आएगा आपको। जब इंसान अपने आप को छोटा समझेगा, सामने वाले को बड़ा समझेगा, उसको बड़ा ही लुत्फ और चैन और करार आएगा। तो अपने आप को छोटा समझें,
दूसरों को बड़ा समझें, अल्लाह रब العالمین आपसे राजी रहेंगे। तीसरा, अपनी इबादतों को ज्यादा से ज्यादा करने की कोशिश करें, नवाफिल। दूसरा, कि जब फजर की नमाज पढ़ें तो कुरान की तिलावत जरूर करें, कुरान को रोजाना पढ़ें, रोजाना पढ़ें, और जो उसकी तिलावत से जो है वो जरूरी है, आपके कल्ब खुलेगा और ये जिक्र फिक्र के महफिल में, और जो ये सालिक के लिए कुरान बहुत जरूरी है, पूरे इंसान के लिए कुरान जरूरी है। फजर में कुरान शरीफ पढ़ें, मस्जिद में पढ़ें और घर में पढ़ें, कोशिश करें घर में भी पढ़ें। जिस घर में कुरान नहीं पढ़ा जाता उस घर में चाले लग जाते हैं और नौसियत फैल जाती है, अल्लाह की नाना दादी यहाँ कुरान नहीं खुलता। तो कुरान पढ़ें सुबह उठ के, और अपने मामूलात को करें, और अपने दिल को साफ रखें, आपस में प्यार मोहब्बत इत्तेफाक रखें, एक दूसरे को हड्डी गिरेट ना करें, अपने से सबको बुलंद समझें, अपने सबको ऊंचा समझें, अल्लाह ताला की तरफ ध्यान रखें, अल्लाह ने जो हमें काम दिया है उसकी फिक्र करें, अल्लाह ने जो हमें फिक्र दी है उसकी फिक्र करें, जो हमें अल्लाह ने काम दिया उसकी फिक्र करें, और आपस में एक दूसरे को कभी बुरा नहीं समझें। घर में मामलात को बेहतर रखें, बाहर मामलात को बेहतर रखें, जबान को इखलास से चलाएं, जबान से किसी मुसलमान को तकलीफ ना हो ये कोशिश करें, और अपने भाइयों को तकलीफ ना हो ये कोशिश करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी ज़िंदगी में अमन और चैन कर देंगे। तो मुख्तसर से कुछ चीज़ें मैंने आपको बतानी थी, और ये हम लोग अल्लाह का ध्यान भी रखें हर वक्त, अल्लाह का ध्यान रखें कि अल्लाह है, अल्लाह मौजूद है, अल्लाह मुझे देख रहा है, शैतान वसवसे डालेगा मुझे, पढ़ रहा है क्या हो रहा है इससे। जिक्र की कैफियत ऐसी है कि अगर बच्चा कोई अगर पैदा हो तो उसको रोजाना इंची टेप से नाप नहीं सकते ना, कि रोजाना इंची टेप से नापे कितना बड़ा हुआ है, वो वक्ती तौर पर आपको आगे जाके एकदम से बड़ा हो गया। तो जिक्र के असरात भी ऐसे हैं कि एकदम से अल्लाह ताला आपके कल्ब को खोल देगा, जिंदगी को खोल देगा। थोड़े टाइम तक आपको लगेगा क्या कुछ पता नहीं चल रहा है, लेकिन अल्लाह आहिस्ते आहिस्ते दिल की कैफियत को ऐसे बदल देगा, आप सोचेंगे या अल्लाह मैं पहले कैसे था अब कैसे हो गया हूँ। तो इतने फायदे हैं जिक्र के, और इसके लिए जो है सालिक को इन चीज़ों की परहेजगारी करनी है, जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं, कोशिश करें अपने मामला बेहतर करें और घर में भी मामले बेहतर करें, ऐसा ना हो कि बाहर के लोग इज्जत करें और घर में जो है मामला बेहतर ना हो, वालिदैन से बदतमीजी हो, भाइयों से बदतमीजी हो, आपस में ना इत्तफाकी हो, बहनों पे जुल्म हो, और हम वैसे दीनदार कहलाएं। काफ़ी लोग कहते हैं कि यार तो बड़े दीनदार हैं बाहर, लेकिन घर में मामला उनके बेहतर नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए भाई। घर में भी मामला को बेहतर करें, बाहर भी मामला को बेहतर करें, दोस्तों में मामला को बेहतर करें, तो जो है हम पूरे मुसलमान हैं, कहीं एक जगह से बदवा लेंगे तो अल्लाह ताला हमें फला अता नहीं फरमाएंगे। वाखिर वरदान अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो कहा गया जो सुना गया अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और इन बातों को अल्लाह ताला हमारे दिलों में उतार दें, और इन बातों से अल्लाह ताला हमारी रहनुमाई फरमाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमें ज़िंदगी को बदल दें। आमीन सुम्मा आमीन।